तुम्हें क्या लग रहा है मैं कैंप कर रहा हूँ? तो हाँ, बिल्कुल सही लग रहा है, मैं कैंप ही कर रहा हूँ। और मैं एक प्लेयर के नाम पर धब्बा हूँ और मुझे इस गेमिंग की दुनिया ने कैंपर बनने पर मजबूर कर दिया है। पर कोई भी कैंपर अपनी माँ के पेट से कैंपिंग सीख कर नहीं आता है। उसे कैंपिंग के लिए मजबूर किया जाता है।